जैसे आप कहाँ से हैं? यूपी बलरामपुर से। यूपी बलरामपुर से। जैसे आप हमारे पास आए थे फर्स्ट टाइम, हाँ, तो आपको क्या लोग पकड़ के ले गए थे? 2 आदमी दो आदमी। 2 आदमी। और आप शायद डंडा या बोकर कुछ हाँ, लेके आए साथ में? डंडा लेकर। आप डंडा लेके आए हो? हाँ। अब किसे लाए डंडा? नहीं, नहीं, अभी नहीं लेके आए। अब कैसे चल लेते हैं, जरा दिखाना चल के। अब चल लेते हैं। हाँ। पहले आप पे चला नहीं जाता था। नहीं, अभी आ जा, अब आप चल लेते हैं। कितना बेनिफिट होगा आपको? अभी तो बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा लगा। अच्छा, बेटर। तो आपको उम्मीद है कि मैं ठीक हो जाऊंगा? जी सर। अब तो उम्मीद है। आपका वेट भी कम हुआ है जी। है ना? वेट भी कम हुआ है आपका। ठीक, बहुत अच्छा।